Good morning, students. Good morning, everyone. Good morning once again. This is Dr. Anurag Singh. I welcome you on board to another session of editorials and article discussion on India's largest online learning platform, that is Unacademy. Unacademy के YouTube channel Unacademy Articulate UPSC पर स्वागत है आप सभी लोगों का आज के 28 जनवरी के डिस्कशन में. ऑलरेडी पहला सेशन हो चुका है आज का लेट्स क्रैक यूपीएससी सीएसई YouTube चैनल पर करंट अफेयर्स का. इन दिस सेशन इट्स गोइंग टू बी फोकस्ड only over the editorials and articles of today published in The Hindu, The Indian Express and other newspapers. Before proceeding ahead, let me know if I am audible and visible so that we may proceed ahead. Yes, good morning, namaskar, Jai Hind. This is Dr. Anurag, a passionate UPSC mentor and expert in the field for the past one decade in offline mentoring, past 1.5 years in online mentoring upon Unacademy. In UPSC, I have appeared twice for the personality test in my 4 attempts and 4 mains. I have also worked as Assistant Commissioner of Sales Taxes in Uttar Pradesh State Services for 3 years, after which I resigned to pursue my passion of mentoring the UPSC aspirants, which I am doing successfully for the past one decade almost. A Telegram channel Unacademy _ Anurag Singh, जुड़ जाइएगा इस session के free PDF and further updates के लिए. और मैं advise करूँगा that download the Unacademy learning app and attempt the UPSC CSE combat previous year question paper special test on Sunday, January 30, 11 a.m., 60 minutes, 54 questions. Enrollment code is Anurag, A-N-U-R-A-G is the enrollment code. Enroll कीजिए और participate कीजिए. Prelims के syllabus, prelims के questions के basis पे ये questions पूछे जाएंगे and win scholarships including subscriptions and other prizes. And you can see free mega test series for UPSC CSE for everyone upon the Unacademy app. And ye dekhiye iconic two subscriptions available hain. You can go for any of these paid subscriptions, plus or iconic. Plus mein aapko unlimited access to classes and mock test. Iconic mein ye to rahega hi, saath mein 1:1 live mentoring, study planner, mains question answer practice and open house with educators. And you can get loans at 0% interest rate for plus and iconic subscription. प्लस के 1 साल 2 साल 3 साल के प्लान्स, आइकनिक के 1-3 ईयर प्लान्स. यूज रेफरल कोड अनुराग टू गेट अ 10% ऑफ ऑन दिस प्लान्स एंड ऑल्सो गेट माई नोट्स, बुकलेट्स एंड पीडीएफ फ्री ऑफ कॉस्ट. आप मेरे व्हाट्सएप ग्रुप पे जुड़ जाइएगा फॉर द पर्पस ऑफ नोट शेयरिंग. एंड यू कैन सी दिस इज 27 जनवरी से नए बैचेस शुरू हुए. एवरी वेडनेसडे न्यू बैचेस कम अप एंड दिस इज माई प्रोफाइल लिंक. अनुराग IMS सर्च कीजिए और फॉलो कीजिए Unacademy ऐप पर. और आज 2:30 पर स्पेशल क्लास है इंडिया के ड्रेनेज रिवर्स के बारे में. ठीक है, ऑलरेडी 2 क्लासेस हो चुके हैं और आज हम लोग वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स देखेंगे, साबरमती, माही, नर्मदा एंड तापी. और फिर शाम को 7:30 बजे विल हैव अनदर सेशन ओवर ड्रेनेज रिवर्स एंड दिस. चलिए शुरू करते हैं स्टूडेंट्स आज का सेशन. तो एडिटोरियल्स एंड आर्टिकल्स में आज 2 आर्टिकल्स हैं. इनफैक्ट एक आर्टिकल और एक एडिटोरियल है, एक द हिंदू का और एक द इंडियन एक्सप्रेस का. द फर्स्ट टॉपिक फ्रॉम द हिंदू कमिंग अप, इंडियाज इकोनॉमी एंड द चैलेंज ऑफ इनफॉर्मल सेक्टर, इनफॉर्मैलिटी. सो पॉलिसी एफर्ट्स टू फॉर्मलाइज दिस इकोनॉमी विल हैव लिमिटेड रिजल्ट्स एज द बल्क ऑफ इनफॉर्मल यूनिट्स आर पेटी प्रोड्यूसर्स. तो आप बताइए स्टूडेंट्स, आगे बढ़ने से पहले इनफॉर्मल सेक्टर के बारे में पता है आप लोगों को? टेल मी, इनफॉर्मल सेक्टर. यस, इनफॉर्मल सेक्टर कह लीजिए, अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर कह लीजिए. क्या ये इंडिया का ये अच्छा खासा अकाउंट करता है जीडीपी का और एक्सपोर्ट्स का? यस. ट्यूटोरियल कैसे रीड करते हैं वही तो यहां बता रहे हैं. ठीक है, सिलेबस में लिंक करके बताएंगे, मत चिंता कीजिए. ठीक है, एडिटोरियल्स कैसे पढ़ना है मैं बताऊंगा सब कुछ. ठीक है, आप जो रेड पेन से मैं लिख रहा हूं उसको नोट करते जाइए आप लोग. ठीक है, गॉट इट? सो यस, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग. तो चलिए इनफॉर्मल सेक्टर के बारे में पहले देखते हैं स्टूडेंट्स, व्हाट इज इनफॉर्मल सेक्टर एंड दिस इनफॉर्मल सेक्टर क्यों इंपॉर्टेंट है. तो इनफॉर्मल सेक्टर या अनऑर्गेनाइज सेक्टर उस सेक्टर को कहते हैं जो कि आप कह सकते हैं इसके कुछ फीचर्स हैं, दैट्स इट्स इट इज नॉट रजिस्टर्ड अपॉन वेरियस पोर्टल्स. यस, अनरजिस्टर्ड यूनिट्स. यस, ठीक है, अनरजिस्टर्ड यूनिट्स हो सकता है ये माइक्रो, स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस हो, लघु उद्योग जिनको कहते हैं. डू यू एग्री? सेकेंड पॉइंट, गवर्नमेंट रेगुलेशंस, गवर्नमेंट जो एम्बिट है, गवर्नमेंट का जो गवर्नमेंट रूल्स एंड रेगुलेशंस,
और जो फाइलिंग एटसेट्रा का जो भी दिस टैक्स फाइलिंग या रिटर्न्स फाइलिंग, ठीक है, रिटर्न्स फाइलिंग का जो भी नियम बने हुए हैं उसके बाहर, आउटसाइड दिस परव्यू और आउटसाइड द परव्यू ऑफ द गवर्नमेंट, यस, ठीक है। तो इसमें दिस इट कैन बी द डेली वेज लेबर, इनफॉर्मल वर्कर्स, कंस्ट्रक्शन वर्कर्स जो ना कि किसी पेरोल पे है, यस, वर्कर्स नॉट इन द पेरोल एनीवेयर, ये देखिए, नॉट ऑन द पेरोल ऑफ द कंपनी, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे काम करते हुए, ठीक है, वर्किंग ऑन कॉन्ट्रैक्ट बेसिस। डू यू एग्री स्टूडेंट्स? इसे इनफॉर्मल सेक्टर कहते हैं। फॉर्मल सेक्टर क्या होता है? फॉर्मल सेक्टर का मतलब होता है रूल्स रेगुलेशंस के दायरे में आने वाला, रजिस्टर्ड यूनिट, रजिस्टर्ड, साथ ही उसका पैन कार्ड भी है, ठीक है, रिटर्न्स फाइलिंग भी होती है, कंपनी के रिटर्न्स दिए भी जाते हैं सरकार को, एंड सरकार के नियम कानून फॉलो करती हुई वो कंपनी और कंपनी के अंदर के भी लोग सरकार के नियम कानून फॉलो करते हैं। दैट इज द फॉर्मल सेक्टर। फॉर्मल सेक्टर, गेट द पॉइंट स्टूडेंट्स? नाउ टेल मी, फॉर्मल सेक्टर का एग्जाम्पल मैं बता रहा हूं आपको, टीसीएस, इंफोसिस, ओएनजीसी, ठीक है, बिग लार्ज स्केल यूनिट्स आर, रिलायंस, दीज आर फॉर्मल सेक्टर यूनिट्स, लार्ज स्केल यूनिट्स, यस। इनफॉर्मल सेक्टर के क्या क्या एग्जाम्पल्स हैं? माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस, कॉटेज इंडस्ट्रीज, ये देखिए, स्मॉल शॉप्स, स्मॉल आउटलेट्स, स्मॉल आउटलेट्स ऑफ टी, स्मॉल आउटलेट्स ऑफ वड़ा पाव, स्मॉल आउटलेट्स ऑफ पान शॉप्स, ये सब के सब इनफॉर्मल सेक्टर में आते हैं। आई होप यू एग्री। ऑल्सो कॉन्ट्रेक्चुअल वर्कर्स, यस। तो यही इन दोनों को डिफरेंशिएट करता है। अब आप कहिएगा दैट ओके सर, आप बताइए कि सर इनफॉर्मल सेक्टर के ऊपर ये क्या छपा हुआ है। तो आप बताइए आज की तारीख में क्या इनफॉर्मल सेक्टर का इंपॉर्टेंस कम है इंडिया में या ज्यादा है? इज इनफॉर्मल सेक्टर इंपॉर्टेंट फॉर द कंट्री? यस। आइए देखते हैं क्यों इंपॉर्टेंट है, क्यों इंपॉर्टेंट है, ये नोट जरूर कीजिएगा। इट इज इंपॉर्टेंट बिकॉज इट गिव्स जॉब्स, इट इज लेबर इंटेंसिव, डू यू एग्री? लेबर इंटेंसिव, इट प्रोवाइड्स एम्प्लॉयमेंट, ये देखिए, जो भी स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज का फायदा है वही यहां लिखना है। सेकेंड पॉइंट, इज इट इंपॉर्टेंट फॉर द जीडीपी ऑफ द कंट्री? यस, ये देखिए, जीडीपी कंट्रीब्यूशन, डू यू एग्री? इज इट इंपॉर्टेंट फॉर द एक्सपोर्ट्स ऑफ द कंट्री? एक्सपोर्ट्स, यस, ये देखिए। इज इट ऑल्सो इंपॉर्टेंट स्टूडेंट्स फॉर रीजनल डेवलपमेंट ऑफ द कंट्री? रीजनल डेवलपमेंट, हर जगह पे होते हैं लघु उद्योग, ठीक है। इज इट ऑल्सो इंपॉर्टेंट फॉर द टैपिंग ऑफ लोकल स्किल्स, टैपिंग ऑफ लोकल रिसोर्सेज, ये देखिए, लोकल रिसोर्सेज, एग्री कर रहे हैं? मुझे बताइए, एग्री कर रहे तो गिव मी अ थम्स अप और टेल यस इन द चैट बॉक्स। इनफॉर्मल सेक्टर लेबर इंटेंसिव होता है, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता है, जीडीपी कंट्रीब्यूट करता है, एक्सपोर्ट्स ऑफ द कंट्री में कंट्रीब्यूट करता है, रीजनल डेवलपमेंट में कंट्रीब्यूट करता है, टैपिंग ऑफ लोकल रिसोर्सेज में कंट्रीब्यूट करता है, एंड सेवेंथ पॉइंट, सिक्स्थ पॉइंट, एंटरप्रोनरशिप प्रमोट करता है इन द होल ऑफ द कंट्री। ये देखिए, ये इंपॉर्टेंस है, ये महत्व है, ये दिस फॉर द ऑफ द इनफॉर्मल सेक्टर फॉर द कंट्री। अब आप कहिएगा सर ठीक है, तो सर क्या इसको फॉर्मल में कन्वर्ट नहीं कर सकते? कन्वर्ट कर सकते हैं, किसने मना किया है? कन्वर्ट कर दीजिए, ठीक है। फॉर्मल में आने से सर क्या फायदा होगा? इनको बहुत फायदा होगा। आइए देखते हैं इनफॉर्मल सेक्टर को अगर फॉर्मल में परिवर्तित किया जाए, इफ वी कन्वर्ट द इनफॉर्मल सेक्टर इनटू फॉर्मल सेक्टर, व्हाट विल द एडवांटेजेस बी? लेट्स सी। सो कन्वर्टिंग, आइए देखते हैं कन्वर्टिंग इनफॉर्मल इनटू फॉर्मल सेक्टर, इसका साफ साफ मतलब है गवर्नमेंट के दायरे में लाने के लिए, ठीक है। एडवांटेजेस, आइए देखते हैं एडवांटेजेस। फर्स्ट पॉइंट, विल द टैक्स रेवेन्यूज ऑफ द गवर्नमेंट ऑल्सो राइज अप? टैक्स रेवेन्यूज ऑफ गवर्नमेंट राइज अप, यस, सरकार के लिए फायदे हम पहले देख रहे हैं। सेकेंड पॉइंट, विल इट लीड टू इंटीग्रेशन ऑफ द इंडियन इकोनॉमी? इंटीग्रेशन ऑफ इंडियन इकोनॉमी, यस। और इंडियन इकोनॉमी में अगर इंटीग्रेशन होगा तो क्या सप्लाई चेन इंटीग्रेशन होगा? टेल मी, सप्लाई चेन इंटीग्रेशन, ये देखिए, यस, होगा, होगा कि नहीं बताइए? इंटीग्रेशन मींस अब सब कुछ एक फॉर्मल सेक्टर के दायरे में आ जाएगा तो उस पता रहेगा, अच्छा ये कंपनी यहां काम कर रही है, पता ही नहीं है कौन सी कंपनी कहां काम कर रही है, ठीक है। थर्ड पॉइंट, विल इट लीड टू द अगर इंटीग्रेशन हो गया तो विल इट लीड टू अ जीडीपी राइज
एंड अ राइज ऑफ इंडियन इकोनॉमी, ये देखिए ओवरऑल यस। यही अगर फॉर्मलाइजेशन की बात करें तो इनफॉर्मल सेक्टर फॉर्मल सेक्टर में कन्वर्ट हो रहा है, तो इनफॉर्मल सेक्टर के लोगों के लिए क्या फायदा? फर्स्ट पॉइंट, विल दे गेट मोर इंसेंटिव्स ऑफ द गवर्नमेंट? मोर इंसेंटिव्स ऑफ द गवर्नमेंट यस, स्टार्टअप इंसेंटिव्स फॉर एग्जाम्पल। विल दे गेट क्रेडिट एट क्रेडिट फ्रॉम द बैंक्स? यस। विल दे गेट सब्सिडीज एंड प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव PLI एंड सब्सिडीज प्लान? टेल मी, ये देखिए एग्री कर रहे हैं, उन लोगों के लिए भी फायदेमंद, ठीक है। फोर्थ पॉइंट, विल इट लीड टू एफिशिएंसी इन देयर एफिशिएंसी एफेक्टिवनेस एंड इकोनॉमी इन देयर यूनिट्स एंड इकोनॉमी? ये देखिए इन यूनिट्स यस, एग्री कर रहे हैं उन यूनिट्स में एफिशिएंसी एफेक्टिवनेस इकोनॉमी यस। एक बहुत अच्छा पॉइंट आया है गवर्नमेंट के लिए, एक और फायदा डेटा कलेक्शन ऑफ द यूनिट्स, वेरी गुड पॉइंट, ये देखिए ठीक है। एंड फिफ्थ पॉइंट, विल दिस लीड टू टेक शेयरिंग, टेक्नोलॉजी डिस्पर्सन ऑफ टेक्नोलॉजी इन साइड द यूनिट्स? यस, टेक्नोलॉजी जो नए तरह के साइंस एंड टेक है वो डिस्पर्स हो जाएगा इन सारे यूनिट्स में। दैट्स इट, इज इट क्लियर? टेल मी, फॉर्मल सेक्टर में परिवर्तित होने के लिए एडवांटेजेस फॉर द कंट्री, एडवांटेजेस फॉर द यूनिट्स, सवाल आ सकता है UPSC में इस पर, ठीक है, क्लियर है? टेल मी स्टूडेंट्स, GDP ग्रोथ यहां पे तो बताया तो है मैंने, ये देखिए इंटीग्रेशन से ज्यादा अच्छा GDP ग्रोथ होता है ना, ठीक है। इसलिए वही बात हो गई, आप तैयारी कर रहे हैं अकेले UPSC का, और मान लीजिए आप तैयारी कर रहे हैं साथ में ये वीडियो भी देख रहे हैं, क्या आपके पढ़ाई करने के आउटपुट में फायदा मिलेगा? टेल मी, यस दैट्स इट। तो दिस इज द कंप्लीट कंसेप्ट ऑफ व्हाट आर द एडवांटेजेस, एक सवाल यहां लिख लीजिए इसी से, व्हाट आर द एडवांटेजेस ऑफ फॉर्मलाइजिंग द इनफॉर्मल सेक्टर, व्हाट आर द एडवांटेजेस ऑफ फॉर्मलाइजिंग द इनफॉर्मल सेक्टर, ठीक है। फॉर्मलाइजिंग इसका मतलब क्या, फॉर्मल सेक्टर में कन्वर्ट करना, क्या एडवांटेजेस हैं? एडवांटेजेस फॉर द गवर्नमेंट, एडवांटेजेस फॉर द कंपनीज, दैट्स इट, क्लियर है। ये हो गया, अब इंपॉर्टेंस देखा हम लोगों ने इनफॉर्मल सेक्टर का, ठीक है, उसके बाद हम लोगों ने देखा कन्वर्ट करने से क्या फायदा होगा। अब आइए देखते हैं कन्वर्ट करने का रास्ता क्या है, आइए देखते हैं कन्वर्ट करने का रास्ता क्या है, लेट्स सी। अभी तक क्या क्लियर चल रहा है स्टूडेंट्स, टेल मी इन द चैट बॉक्स। तो कन्वर्ट करने के बहुत रास्ते हैं, एक रास्ता हम बता रहे हैं जो भारत सरकार फोकस करती है, आइए देखते हैं। सो कन्वर्टिंग द इनफॉर्मल सेक्टर, यहीं पे ये पूरा आर्टिकल बेस्ड है, प्रोसेस ऑफ कन्वर्टिंग द इनफॉर्मल सेक्टर टू फॉर्मल सेक्टर। लेट्स सी वेज मेथड्स, ये देखिए अभी जो मेथड्स भारत सरकार इस्तेमाल कर रही है, पहला मेथड ध्यान दीजिएगा, ईज ऑफ रिटर्न्स फाइलिंग, डू यू एग्री? ईज ऑफ रिटर्न फाइलिंग किया है भारत सरकार ने, यस। इनकम टैक्स घर बैठे बैठे फाइल कर दीजिए, GST घर बैठे बैठे फाइल कर दीजिए, ठीक है। रिटर्न फाइलिंग इजी, रिटर्न फाइलिंग ऑफ व्हाट? ऑफ द डॉक्यूमेंट्स एंड ऑल्सो टैक्सेस, ईज ऑफ टैक्सेशन, ये देखिए ईज ऑफ टैक्सेशन, ये देखिए ठीक है। सेकेंड पॉइंट, सरकार ने कहा कि हम नोटबंदी भी कर रहे हैं, डीमोनेटाइजेशन बोला गया, यस नोटबंदी। नोटबंदी से क्या होगा, नोटबंदी से क्या हुआ, जो कैश था हाथ से चला गया, बैंक में जमा करना पड़ा, इन शॉर्ट सरकार ने कहा फोर्स्ड फॉर्मलाइजेशन, फोर्स्ड, ये देखिए फोर्स्ड फॉर्मलाइजेशन ऑफ द इनफॉर्मल सेक्टर, डू यू एग्री? थर्ड पॉइंट, सरकार ने कहा मैंने एक और लॉन्च किया जनधन योजना, ये देखिए जनधन योजना, इससे क्या हुआ, बैंक अकाउंट ओपन हुआ, इन शॉर्ट बैंक आर द फर्स्ट प्लेस जहां फॉर्मलाइजेशन होता है, आई होप यू एग्री विद मी। बैंक अकाउंट ओपन हुआ, बैंक अकाउंट ओपन करने का मतलब पैन कार्ड लीजिए, आधार कार्ड दीजिए, और उसके बाद आप फॉर्मल सेक्टर में कंट्रीब्यूट करना शुरू कर दीजिए, एग्री कर रहे हैं। जनधन योजना वॉज लॉन्च, डीमोनेटाइजेशन वॉज डन, ईज ऑफ रिटर्न फाइलिंग एंड ईज ऑफ टैक्सेशन, आइए देखते हैं और क्या क्या मेथड्स, ये देखिए लिखा हुआ इस जगह पे। सो यस, टैक्स रिफॉर्म्स आर द फर्स्ट स्टेप ऑफ फॉर्मलाइजिंग द इनफॉर्मल सेक्टर, ठीक है।
इसके अलावा दिस टू मिनट्स यस जीएसटी यस जीएसटी वॉज ब्रॉट आउट एंड ई डिजिटलाइजेशन ऑफ फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन वॉज डन. आइए देखते हैं जीएसटी, आइए देखते हैं जीएसटी वॉज ब्रॉट आउट, ये देखिए एंड डिजिटलाइजेशन ऑफ फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन, डिजिटलाइजेशन यानी यूपीआई भीम ऐप, ठीक है, ऑफ फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन, घर बैठे बैठे ट्रांजेक्शन कीजिए. ऑल्सो ई श्रम पोर्टल, ई श्रम पोर्टल एग्री कर रहे, मुझे बताइए. कहा गया क्या बात है, सरकार ये सारे स्टेप ले रही है, क्या इससे फॉर्मलाइजेशन हो गया? टू सम एक्सटेंट बट नॉट मच. ये वही बात है कि आप घर बैठे हुए अपना उद्योग चला रहे थे, यू आर कैरिंग आउट योर ओन ऑक्यूपेशन, आपको फोन आया आके लाइसेंस ले लो अपने कंपनी के लिए, कंपनी बना लो, आके दिस टैक्स फाइलिंग कर दो, रिटर्न फाइलिंग कर दो, पैन कार्ड ले लो कंपनी का, ठीक है, आधार कार्ड ले लो अपना, बैंक अकाउंट ओपन कर दो. आपने कहा ठीक है, इतने स्टेप्स, नोटबंदी हो गया है, पैसा लेकर आ जाओ, कैश ऑनलाइन जमा करो बैंक में ही ट्रांजैक्शन करो. आपने कहा क्या अच्छे पॉइंट्स हैं. फिर बोला गया ई श्रम पोर्टल में आके नाम लिखा दो, अगर नौकरी नहीं मिल रही है तो, अनऑर्गेनाइज सेक्टर में होता. आपने कहा क्या बात है, ये सारे स्टेप लिए गए, बट आर दी स्टेप्स जस्ट हेल्पिंग यू टू कम आउट ऑफ योर होम एंड गो एंड रजिस्टर, टेल मी. एग्री कर रहे हैं, इससे ज्यादा कोई मदद नहीं है, ये जस्ट आपको हेल्प कर रहे हैं कि आप घर के बाहर आइए, अपना काम दो दिन के लिए हटाइए और आके रजिस्टर करके फिर जाकर काम शुरू कर दिए. वही काम जिसमें आपको हैंड टू माउथ एग्जिस्टेंस है, पैसा बच नहीं रहा है. मुझसे एग्री कर रहे हैं तो मुझे बताइए चैटबॉक्स में. This is what is being discussed in this article. This article discusses that these steps are just regulatory measures. They will not help much. They are just intended to bring you out of your home for 2 hours and go and register yourself. So registration 30-40 साल पहले से शुरू किया गया. अगर इसी से formalization हो जाता तो बहुत पहले हो जाता, ठीक है, formalization, लेकिन हो नहीं पाया. वो ही नहीं पाया. Why? Because much of these units are having hand-to-mouth existence. और उनको डर लगता है टैक्स देना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, 1,000 रुपए वहां पे, 500 रुपए वहां पे, 2,000 रुपए वहां पे, 8,000 रुपए वहां पे, जीएसटी इतना. गेटिंग द पॉइंट? तो टेल मी वन थिंग, इज वन लैक्यूना स्टॉपिंग themselves फ्रॉम गेटिंग रजिस्टर्ड? वॉट लैक्यूना? एफिशियंसी. दे आर वेरी पेटी प्रोड्यूसर्स ऑफ द प्रोडक्ट्स. बहुत छोटे स्तर पे ये प्रोड्यूस करते हैं प्रोडक्ट्स, इसीलिए ये आकर रजिस्टर करेंगे, जाएंगे, फिर भी कुछ नहीं हो पाएगा. तो कहा कि तो और क्या रास्ता है सर? देर इज वन वे आउट, जो टाइगर इकोनॉमीज ने अपनाया था, कि इन यूनिट्स में इतना इन्वेस्टमेंट कर दो कि इनका आउटपुट ही बढ़ जाए. वंस आउटपुट इंक्रीजेस, ये खुद ही आके रजिस्टर करेंगे. आई होप यू आर गेटिंग द पॉइंट. जब इनका आउटपुट बढ़ेगा, ठीक है, आउटपुट बढ़ेगा, आज ये 100 यूनिट्स प्रोड्यूस कर रहे हैं जूट बास्केट्स का, कल ये 1,000 यूनिट्स प्रोड्यूस करेगा जूट बास्केट का. आउटपुट बढ़ गया, एक अकाउंटेंट रखना पड़ेगा, पैसा कैश आएगा, एक सीए रखना पड़ेगा, उधर फाइलिंग के लिए एक आदमी रखना पड़ेगा. अपने आप ये जाकर इतना कैश कहाँ रखें हम, 2,00,000 रुपये कैश आ गया आज दिन भर में, अभी तो 2,000 रुपये आ रहा है, 2,000 रुपये तो पॉकेट में चला जाएगा, 2,00,000 रुपये कैश आ गया, कहाँ रखें? चलते हैं बैंक में अकाउंट खुलवा लेते हैं. दिस इज व्हाट द टाइगर इकोनॉमीज डिड. दे डिडंट डू एनी ऑफ द रेगुलेटरी रिफॉर्म्स, दे डिड वॉज इन्वेस्टमेंट रिफॉर्म्स. उन्होंने केवल स्ट्रक्चरल चेंजेस, ध्यान दीजिएगा, स्ट्रक्चरल चेंजेस इनिशिएट किए बाई इन्वेस्टमेंट, कि ये खुद ही इनफॉर्मल सेक्टर वाले आउटपुट बढ़ेगा तो आएंगे हमारे पास, दैट्स इट. So out here, regulatory measures are falling short in India. क्योंकि अगर regulatory measures से ही काम होना होता, 40 साल से चल रहा है, ई-श्रम पोर्टल भी लॉन्च किया गया, फिर भी हमें पता है कि 90% workers are still working in informal sector. Do you agree? ये देखिए. This article talks about that. We can follow the tiger economies to some extent. Let's go step by step. But ultimately, that is a long-lasting solution. उसका डुअल इंपैक्ट, जब आउटपुट बढ़ेगा स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज का तो बहुत
फायदे होंगे. पहला फायदा, मोनोपोली ऑफ लार्ज कंपनीज विल गो अवे. सेकंड, एम्प्लॉयमेंट विल राइज. वही एम्प्लॉयमेंट जिसके लिए अभी सेकंड आर्टिकल आया हुआ है, जो गवर्नमेंट एग्जाम्स को लेकर स्टूडेंट्स में, दिस स्टूडेंट्स आर वेरी एंग्री फॉर द ओवर द गवर्नमेंट एग्जाम्स एंड एम्प्लॉयमेंट, अनएम्प्लॉयमेंट इज टचिंग इट्स हाइट्स. तो एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ेगा इसमें. एंड सबसे बड़ी बात स्टूडेंट्स, जब आउटपुट बढ़ेगा तो दीज पीपल विल फील हैप्पी टू कम एंड वर्क, टू कम एंड रजिस्टर विद द गवर्नमेंट, टू पे टैक्सेस. सरकार का, सरकार को रिटर्न आएगा, एडिशनल रिटर्न्स. इन्वेस्ट किया, रिटर्न आया, इन्वेस्ट किया, रिटर्न आया. ये राउंड करके पैसा उन्हीं के पास आएगा, ज्यादा पैसा करके. यही इस आर्टिकल में लिखा हुआ. हैव अ लुक, हैव अ लुक. सो सिंस 2016 गवर्नमेंट हैज मेड सेवरल एफर्ट्स टू फॉर्मलाइज द इकोनॉमी. करेंसी डिमोनेटाइजेशन, इंट्रोडक्शन ऑफ GST, डिजिटलाइजेशन ऑफ फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन, एनरोलमेंट ऑफ इनफॉर्मल सेक्टर वर्कर्स ऑन ईश्रम आर ऑल मेंट टू एनकरेज द फॉर्मलाइजेशन ऑफ द इकोनॉमी. बट वाई द इम्पेटस फॉर फॉर्मलाइजेशन? क्यों फॉर्मल सेक्टर में कन्वर्ट करना है? ठीक है, द फॉर्मल सेक्टर इज मोर प्रोडक्टिव देन द इनफॉर्मल सेक्टर एंड फॉर्मल वर्कर्स हैव एक्सेस टू सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स. डू यू एग्री? टेल मी. प्रोडक्टिव भी होता है, वर्कर्स ज्यादा एश्योर्ड भी होते हैं, उनके पास सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स भी होता है, दिस प्रोविडेंट फंड, मेडिकल मेडिक्लेम, ये सारी चीजें होती हैं जो कि बाद में काम करती हैं. द अबव मेंशन एफर्ट्स आर बेस्ड ऑन द फिस्कल परस्पेक्टिव ऑफ फॉर्मलाइजेशन. दिस परस्पेक्टिव अपीयर्स टू ड्रॉ फ्रॉम अ स्टैंड ऑफ थॉट एडवांस्ड बाई सम इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस ईयर्स अगो, विच फोरग्राउंड्स द परसिस्टेंस ऑफ द इनफॉर्मल सेक्टर टू एक्सेस स्टेट रेगुलेशन ऑफ एंटरप्राइजेस. ये IMF ने कहा था. ये देखिए IMF का भी कितना, IMF या अदर इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस, उन्होंने कहा इंडिया में क्यों इनफॉर्मल सेक्टर है? बोला गया क्यों? उन्होंने कहा कि मैंने सोच लिया है. बोला गया IMF से, आपने सोच लिया? हम लोग सोच नहीं पाए, आपने सोच लिया? क्या सोचा आपने, क्या सोचा बताइए? IMF ने कहा इसलिए इनफॉर्मल सेक्टर ज्यादा है क्योंकि इतने नियम कानून हैं कि लोग डरते हैं फॉर्मलाइजेशन से, इसलिए लोग बाहर हैं दायरे के. बोला कि अच्छा, तो इसका रास्ता क्या है? IMF ने कहा मैं सबका एक ही रास्ता बताता हूँ, LPG. इसका नाम क्या? लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन. लाइसेंस राज खत्म कर दीजिए, परमिट्स खत्म कर दीजिए, परमिशन खत्म कर दीजिए, लोगों को कह दीजिए अपने हिसाब से कंपनी खोल लें, अपने हिसाब से चलाएं, आप देखिए फॉर्मलाइजेशन हो जाएगा. अच्छा ये बात है, बहुत अच्छी बात सोची आपने, चलिए कर देते हैं. इंडिया वेंट फॉर LPG रिफॉर्म्स. इसी को फिस्कल परस्पेक्टिव कहते हैं कि बजट में रेगुलेशंस कम कीजिए. जब भी आप गवर्नमेंट के साइड से रेगुलेशंस कम कीजिए, फिस्कल मींस गवर्नमेंट साइड रेगुलेशन शुड कम डाउन. इंडिया वेंट फॉर इट. इंडिया अब 1990s में इंडिया वेंट फॉर इट. 2020 में 21 में इंडिया कह रहा अब कितना चाहिए LPG बताइए. परमिट्स तो कम कर दिए गए हैं, फिर भी इनफॉर्मल सेक्टर चेंज नहीं हो रहा फॉर्मल में. IMF ने कहा कि सोचते हैं, सोचते हैं, लेकिन अभी भी रेगुलेशंस ज़्यादा हैं, और कम करो, और कम करो. देखो मेरा इंडेक्स देखो, उस इंडेक्स में तुम्हारे यहाँ ज़्यादा रेगुलेशंस हैं. ओवर रेगुलेटेड. अब सुन सुन के भी टेंशन होता है ना कि ओवर रेगुलेशन क्या होता है, ओवर रेगुलेशन क्या होता है. उधर उसी समय ध्यान दीजिए, इट अंडरप्लेज इनफॉर्मेलिटीज एंड आउटकम ऑफ हिस्टोरिकल एंड स्ट्रक्चरल फैक्टर्स. इसका मतलब IMF केवल एक रीजन देखता है, एक वजह देखता है इनफॉर्मल सेक्टर का, ओवर रेगुलेशन. नहीं, इनफॉर्मल सेक्टर का हिस्टोरिकल रीजन भी है इंडिया में. क्या इंडिया में स्मॉल स्केल इंडस्ट्री से ही शुरुआत हुई थी? टेल मी इन द चैट बॉक्स. इंडिया इज नॉट लाइक इंग्लैंड एंड जर्मनी की, जहां इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से सब कुछ शुरू हुआ. नो, इंडिया में सब कुछ लघु उद्योग से ही चलता था. इंडिया में इनफॉर्मल सेक्टर था, है और रहेगा बिकॉज ऑफ हिस्टोरिकल फैक्टर्स. इंडिया में स्ट्रक्चरल फैक्टर्स भी एक मेजर वजह है. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ स्ट्रक्चरल फैक्टर्स? स्ट्रक्चरल. इंडिया में सेकेंडरी सेक्टर का कंट्रीब्यूशन बहुत कम है. डू यू एग्री? प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शरी सेक्टर. टर्शरी सेक्टर का ह्यूज कंट्रीब्यूशन एंड सेकेंडरी सेक्टर एंड प्राइमरी सेक्टर का कम कंट्रीब्यूशन. ये वही जगह है जहां पे ज्यादा स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज हैं. डू यू एग्री? ये देखिए सेकेंडरी सेक्टर में लार्ज स्केल कंपनीज की कमी है शुरू से ही. ठीक है, एंड यही वजह है कि इन फील्ड्स में देयर इज अ कॉटेज इंडस्ट्री सप्लीमेंटिंग द लार्ज स्केल कंपनीज. दैट्स इट. सो इंडिया हैज अ स्ट्रक्चरल लैक्यूना ऑल्सो. अगर इतना ज्यादा सेकेंडरी सेक्टर प्रमोट किया जाता, ठीक है, सेकेंडरी सेक्टर में इन्वेस्टमेंट्स होते,
तो क्या ये भी यहां से भी फॉर्मलाइजेशन होता है? यस, बट यहीं पे सबसे ज्यादा इनफॉर्मल सेक्टर है, ये देखिए। यही वजह है स्टूडेंट्स दैट चाइना ने और टाइगर इकोनॉमीज ने इसी पे काम किया। दे इन्वेस्टेड हेविली इन द सेकेंडरी सेक्टर और अपने आप वो सारे कॉटेज इंडस्ट्रीज फॉर्मलाइज हो गए। जब इन्वेस्टमेंट हुआ तो उनका आउटपुट बढ़ा, जब आउटपुट बढ़ा तो उनका प्रॉफिट बढ़ा, जब प्रॉफिट बढ़ा तो उनके पास पैसे की एक्सेस हो गई, पैसे का एक्सेस हुआ तो वो बैंक गए, बैंक गए तो पैन कार्ड बना, पैन कार्ड बना तो साथ में बोला गया कि एक आइडेंटिटी कार्ड भी बनाइए, एक एड्रेस प्रूफ बनाइए, उसके बाद रिटर्न फाइलिंग कीजिए, मैसेज आना शुरू हो गया एंड कंप्लीटली देवर इन द फॉर्मल सेक्टर। यही वजह है दैट सिंप्लीफाइंग रजिस्ट्रेशन रूल्स, ईजिंग रूल्स, ईजिंग बिजनेस कंडक्ट, लोअरिंग द स्टैंडर्ड्स ऑफ प्रोटेक्शन इज नॉट गोइंग टू हेल्प इन इंडिया। इंडिया विल हैव टू टेक मैसिव इन्वेस्टमेंट्स इन द सेकेंडरी सेक्टर, इन द इनफॉर्मल एंटरप्राइजेस, दैट्स इट। लिखा हुआ है द फिस्कल पर्सपेक्टिव इज अ लॉन्ग लीनियज इन इंडिया गोइंग बैक टू टैक्स रिफॉर्म्स। देखिए टैक्स रिफॉर्म्स 1980 से शुरू किया गया था, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन, 40 साल हो चुके हैं। इतना ज्यादा प्रमोट किया गया है, मींस रेगुलेशंस हैव बीन ब्रॉट डाउन, दे आर स्टिल देयर बट दे हैव बीन ब्रॉट डाउन। सो विद सच पॉलिसी इन इनिशिएटिव्स, ठीक है हुआ है, इट हैज इंकरेज्ड एम्प्लॉयमेंट, इट हैज ब्रॉट द एंटरप्राइजेस इनटू द फॉर्मल सेक्टर, बट स्टिल मैनी मैनी एंटरप्राइजेस आर इन द इनफॉर्मल सेक्टर। और इसके लिए देखिए, इसके लिए मेजर जो तरीका है वो है जो एशिया के बाकी इकोनॉमीज ने किया था। Have a look. The defining characteristic of economic development is the movement of low productivity informal sector workers to a formal or modern organized sector known as structural transformation. Do you agree? Economic development क्या इसी को कहते हैं? जो traditional sector है, छोटा उद्योग है, low productivity है, low yield है, क्या उसको convert करना होता है फॉर्मल या मॉडर्न सेक्टर में, ऑर्गेनाइज सेक्टर में, हैविंग हायर यील्ड्स? यस, इसी को स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन कहते हैं। और यही यहां पे इंडिया में अभी लैकिंग है। ये देखिए, इंडिया प्रेफर्स फिस्कल रिफॉर्म्स, ये देखिए, इंडिया डजंट प्रेफर स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स। एग्री कर रहे हैं? बताइए मुझे, स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स अगर प्रेफर्ड रहते तो ये देखिए आज की तारीख में दिख जाता टाइगर इकोनॉमिक्स की तरफ इंडिया बढ़ रहा होता। टाइगर इकोनॉमिक्स में क्या है, स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स आर मोर प्रेफर्ड देन फिस्कल रिफॉर्म्स। ये देखिए, ईस्ट एशिया विटनेस्ड रैपिड स्ट्रक्चरल चेंज इन द सेकेंड हाफ ऑफ 20th सेंचुरी। यही पिछले सेंचुरी की बात हो रही है, 1960 से 2000 तक। एज पुअर एग्रेरियन इकोनॉमीज रैपिडली इंडस्ट्रियलाइज्ड ड्रॉइंग लेबर फ्रॉम ट्रेडिशनल एग्रीकल्चर। However, in many parts of the developing world, including India, informality has reduced at a very sluggish pace. ये देखिए, India में informality, informal sector अभी भी है, बहुत कम reduce हो रहा है, formalization नहीं हो रहा है, ठीक है। और अगर formalization हो रहा है ना, it is forced, leading to poverty and unemployment. I hope you are getting the point. ये देखिए, despite witnessing rapid economic growth over the last two decades, 90% of workers in India have remained informally employed, and this is a problematic point. India ka rapid transformation hua, 8% ka GDP growth rate ke bawajood, India ke workers wahi ke wahi hai, and they are contributing half of GDP. Iska saaf matlab hai, unki badhotri nahi hui hai, badhotri hui hai upper class ki. Yes, upper class has benefited from this rapid economic growth. 8% जो ग्रोथ हुआ है वो उनका हुआ है, वर्कर्स का नहीं हुआ है। स्टिल द वर्कर्स आर इन द सेम सेक्टर इनफॉर्मली एम्प्लॉयड। ये देखिए, एंड अगर दिस यही देखा जाए, द पीएलएफएस डेटा, पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे डेटा शोज दैट 75% ऑफ इनफॉर्मल वर्कर्स आर सेल्फ एम्प्लॉयड। कैजुअल वेज वर्कर्स, देखिए सेल्फ एम्प्लॉयड है या कैजुअल वेज वर्कर्स है, मींस काम कर रहे हैं आज, कल पता नहीं मिले कि नहीं नौकरी, दैट्स इट। और यही लिखा हुआ है कि अल्टीमेटली क्या चाहिए, ध्यान दीजिएगा क्या चाहिए यहां पे, पॉलिसी एफर्ट्स डायरेक्टेड एट ब्रिंगिंग इन द टिप ऑफ द इनफॉर्मल सेक्टर्स आइसबर्ग इनटू द फोल्ड ऑफ फॉर्मेलिटी बाय एलिवेटिंग लीगल एंड रेगुलेटरी हर्डल्स आर लॉडेबल। लिखा हुआ, देखिए अच्छा लैंग्वेज है, शाबाशी दिया है इसने कि इंडिया ने रेगुलेटरी रिफॉर्म्स किए हैं, लाइसेंस राज खत्म किया है, परमिशंस खत्म किए हैं। हाउएवर दीज इनिशिएटिव्स फेल टू अप्रिशिएट दैट द बल्क ऑफ द इनफॉर्मल यूनिट्स and their workers are essentially petty producers.
having hand-to-mouth existence. Therefore, regulatory measures will yield limited results. Limited results. The economy will get formalized only when informal enterprises become more productive, as the tiger economies did. Through greater capital investment and increased education and skills are imparted to the workers. That's it. I hope you are getting the point, students. ये देखिए, ये heading है India's economy and the challenge of informality. ये देखिए, सवाल निकल सकता है, why has India's informal sector not changed much? Because India is focusing only over regulatory measures, fiscal measures. India hasn't focused upon structural measures. I hope you got the point. Tell me in the chat box. बहुत अच्छा आर्टिकल है, कंसेप्ट क्लैरिटी वाला आर्टिकल है, टाइगर इकोनॉमिक्स का एग्जांपल देता हुआ आर्टिकल है. दिस इज अ कंसेप्ट क्लैरिटी अबाउट इंडियन इकोनॉमी. ये देखिए, सवाल यही तो आएगा यहां पे, दैट रीजंस क्या है इंडिया के इनफॉर्मल सेक्टर के. ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चंस आ सकते हैं. आइए कुछ क्वेश्चंस यहां देखते हैं, जिससे कि आपका तैयार हो जाए आंसर यहां पे. ये देखिए, क्वेश्चन वन, इस आर्टिकल जो भी डिस्कस किया हम लोगों ने, पहला क्वेश्चन, एग्जामिन द कंट्रीब्यूशन ऑफ इनफॉर्मल सेक्टर, एग्जामिन द कंट्रीब्यूशन ऑफ इनफॉर्मल सेक्टर टू इंडिया, टू इंडियन इकोनॉमी, टू इंडियन इकोनॉमी. ये देखिए, ये पहला सवाल, इजीएस्ट. सेकंड क्वेश्चन टू, व्हाट आर द बेनिफिट्स of converting informal sector into formal sector in India. Benefit for the country, benefit for that company. ये भी 10 marks 150 words. ये देखिए, ये भी 10 marks 150 words. ये देखिए, दो सवाल. तीसरा सवाल, India's approach towards formalization. India's approach towards formalization is different than that of tiger economies. Comment. Tiger economies कौन कौन सी हैं बताइए मुझे. 10 marks 150 words. मैं तीनों क्वेश्चन पढ़ रहा हूं फिर से. एग्जामिन द कंट्रीब्यूशन ऑफ इनफॉर्मल सेक्टर टू द इंडियन इकोनॉमी, 10 marks 150 वर्ड्स. कंट्रीब्यूशन इनफॉर्मल सेक्टर इंडियन इकोनॉमी. सेकंड, व्हाट आर द बेनिफिट्स ऑफ कन्वर्टिंग इनफॉर्मल सेक्टर इनटू फॉर्मल सेक्टर, 10 marks 150 वर्ड्स. ये भी हम लोगों ने देखा. थर्ड, इंडियाज अप्रोच टुवर्ड्स फॉर्मलाइजेशन इज डिफरेंट देन दैट ऑफ टाइगर इकोनॉमीज. कमेंट. अब आप कहिएगा सर इंडिया का अप्रोच क्या है, फिस्कल रिफॉर्म्स, रेगुलेटरी रिफॉर्म्स. इंडिया ने क्या क्या किया, नोटबंदी किया, इंडिया ने क्या किया, डिजिटलाइजेशन किया, इंडिया ने क्या किया, जनधन योजना लेकर आए. ठीक है, इंडिया ने क्या किया, ई श्रम पोर्टल लाए. ये सब लिखना है आपको. टाइगर इकोनॉमीज ने क्या किया, स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन. आइए एक फ्लो चार्ट बनाकर एंड करते हैं इस टॉपिक को. ठीक है, नहीं, टाइगर इकोनॉमीज में क्या क्या है मैं बता रहा हूँ. साउथ कोरिया, ताइवान, हांगकॉन्ग एंड सिंगापुर. चाइना इज अ ड्रैगन इकोनॉमी, चाइना टाइगर इकोनॉमी नहीं है, याद रखिएगा. आई रिपीट, साउथ कोरिया, दक्षिण कोरिया, कोरिया कहते हैं, ठीक है, ऐसे नॉर्थ कोरिया को नहीं माना जाता इसमें इकोनॉमी के फील्ड में. ठीक है, सो साउथ कोरिया, ताइवान, हांगकॉन्ग एंड सिंगापुर. क्लियर. अब आप कहिएगा सर स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन एक बार फ्लो चार्ट बना दीजिए, अच्छा हो जाएगा. आइए देखते हैं स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन. स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन फोकस इज ओवर रुकी, एक अलग पन्ने पे बनाते हैं, दो मिनट रुकी. यस, इस स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन आइए देखते हैं. ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है, स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन में देखिए यहां पे लो प्रोडक्टिविटी इनफॉर्मल सेक्टर पहले है. ठीक है, इनमें स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन में क्या होता है, पहला
कैपिटल इन्वेस्टमेंट, ये देखिए कैपिटल इन्वेस्टमेंट, डज दिस लीड टू हायर यील्ड्स, ये देखिए हायर प्रोडक्टिविटी, यस ये देखिए। सेकेंड स्टेप देखिए, ये यहां पे इन्वेस्ट किया गया, ये निकल कर आया। सेकेंड स्टेप ये देखिए, स्किलिंग ऑफ द लेबर, स्किलिंग ऑफ द लेबर, एंड रिजल्टेंट डज द लेबर प्रोडक्टिविटी राइज, लेबर प्रोडक्टिविटी राइज, यस ये देखिए। ये सेकेंड फील्ड, पहला कैपिटल इन्वेस्टमेंट, सेकेंड स्किलिंग ऑफ द लेबर, ये देखिए। हैव अ लुक और क्या देखिए, ध्यान दीजिएगा यहां लिखा हुआ है, दो मिनट हम बता रहे हैं फिर से। यस एंड एजुकेशनल रिफॉर्म्स, ये देखिए एजुकेशनल रिफॉर्म्स, थर्ड पॉइंट एजुकेशनल रिफॉर्म्स, ये देखिए। इस फ्लोचार्ट को और अच्छे तरीके से आप बना सकते हैं जब ये सर्कल बीच में रहेगा, पाई चार्ट के रूप में ज्यादा अच्छा रहेगा। मैं यहां बना रहा हूं जितना स्पेस है उसके हिसाब से। एजुकेशनल रिफॉर्म्स विल दिस लीड टू डेमोग्राफिक डिविडेंड प्रोडक्टिविटी, यस ये देखिए डेमोग्राफिक डिविडेंड प्रोडक्टिविटी इन द फ्यूचर, ये देखिए डिविडेंड प्रोडक्टिविटी राइज, राइज इन डेमोग्राफिक डिविडेंड प्रोडक्टिविटी इन द फ्यूचर, ये देखिए। तीन तीन तरीके से, कैपिटल इन्वेस्टमेंट, लेबर स्किलिंग, एजुकेशनल रिफॉर्म्स। I hope you got it. Japan is not a tiger economy. Hong Kong is not a part of dragon economy. No, Hong Kong is a separate economic entity. मैं बता दूं आपको, आज की तारीख में Hong Kong may be a politically a part of China, but Hong Kong is a separate economic entity. Asia Pacific Economic Cooperation हो या IMF हो या World Bank हो या UNCTAD हो, United Nations Conference on Trade and Development, हर जगह Hong Kong को अलग economic entity के रूप में मान्यता प्राप्त है, इतना याद रखिएगा। ठीक है, ड्रैगन इकोनॉमी ओनली चाइना, लीविंग अवे हांगकांग, क्लियर है। एंड साउथ कोरिया ताइवान सिंगापुर एंड हांगकांग इज टाइगर इकोनॉमी, दैट्स इट। ठीक है, ये ओरिजिनल टाइगर्स हैं और एक कुछ कॉपी टाइगर्स हैं, ठीक है, कॉपी करने वाले उन्हें कहते हैं, मींस जिन्होंने टाइगर इकोनॉमी को कॉपी किया। तुर्की इज अ वेरी वेरी फेमस कॉपी कैट ऑफ टाइगर इकोनॉमीज, ठीक है, उसे एनाटोलिया टाइगर कहते हैं। एनाटोलिया इज द नेम ऑफ द प्लेटो ऑफ तुर्की और उसने उसी पे डेवलपमेंट किया, दैट्स इट। गेटिंग द पॉइंट, हांगकांग जस्ट गो एंड सी इन द एपेक अंकटाड एफडीआई रिपोर्ट देखिएगा, चाइना का अलग एफडीआई रिपोर्ट आता है, हांगकांग का अलग आता है, आप देख लीजिएगा। ये कब नहीं, पहले से ही ऐसा है, आप देख लीजिए। ठीक है, गेटिंग द पॉइंट, एनाटोलिया टाइगर किसे कहते हैं, तुर्की को, ने कॉपी कर लिया। तो हांगकांग, मैं बता दूं हांगकांग को सेपरेट एंटिटी इसलिए गिना जाता है, 1997 में जब इंग्लैंड ने हैंडओवर किया था हांगकांग को, तो हांगकांग जो एग्रीमेंट साइन हुआ था, आगे आज से 20 साल बाद क्या होगा नहीं पता है, उस एग्रीमेंट में ये कंसेप्ट था दैट इकोनॉमिकली एंड इकोनॉमिक एंटिटी के रूप में हांगकांग को सेपरेटली काउंट किया जाएगा। सारे ग्लोबल फोरम्स में ये रिक्वेस्ट गया था एंड दे काउंटेड इट सेपरेटली, टिल 2021 यही चल रहा है, क्लियर। उसकी इकोनॉमी बिल्कुल चाइना से अलग है, मैं बता दूं आपको, चाइना सेकेंडरी सेक्टर पे है, वो लाइट मैन्युफैक्चरिंग पर है, चाइना इज ऑन हैवी मैन्युफैक्चरिंग, हांगकांग इज ऑन लाइट मैन्युफैक्चरिंग, इलेक्ट्रिकल गुड्स टॉयज, मैं बता दूं आपको टॉयज इलेक्ट्रिकल गुड्स में हांगकांग क्वाइट फेमस। ठीक है, क्या ये क्लियर हो गया, स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन, टेल मी स्टूडेंट्स, बस इसका ना पैसा, स्किलिंग और शिक्षा, ये तीनों यहां पर लगेगा, दैट्स इट, क्लियर स्टूडेंट्स। तब जाकर हायर यील्ड, हायर राइज ऑफ लेबर प्रोडक्टिविटी एंड डेमोग्राफिक डिविडेंड प्रोडक्टिविटी विल राइज अप एंड देन द कंट्री विल डेवलप ऑन द पाथ ऑफ डेवलपमेंट, दैट्स इट। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल मेरे हिसाब से, नहीं बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल, इतना इंपॉर्टेंट आर्टिकल मेरे हिसाब से, देखिए तीन सवाल सामने निकल कर आ गए आपके, ये देखिए। और आर्टिकल पूरा पढ़ना भी नहीं पड़ा, पूरा नहीं पढ़ना होता है आर्टिकल आप लोगों को, मैं जितना बता रहा हूँ रेड पेन से मैं मार्क कर रहा हूँ उतना काफी है, ये देखिए। ठीक है, उसको बस नोट करते जाइए।
देखिए यहाँ पे स्टेप्स टेकन बाय इंडिया टू कन्वर्ट द इनफॉर्मल सेक्टर टू फॉर्मल सेक्टर, ये देखिए ये स्टेप्स हैं, 6-7 स्टेप्स हैं। इनफॉर्मल सेक्टर को फॉर्मल सेक्टर में कन्वर्ट करने के फायदे क्या हैं गवर्नमेंट के लिए एंड फर्म्स के लिए, ये देखिए। तो दिस इज इट। एंड नेक्स्ट टॉपिक, मिसिंग जॉब्स, प्रोटेस्ट अगेंस्ट रेलवे रिक्रूटमेंट प्रोसेस पॉइंट्स टू सोबरिंग रियलिटी, इनएडिक्वेट एम्प्लॉयमेंट क्रिएशन इज टेकिंग अ टोल, ये देखिए। तो जॉबलेस ग्रोथ की बात चल रही थी पहले से ही, लेबर पार्टिसिपेशन रेट कम हुआ है, गवर्नमेंट जॉब्स गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में वैकेंसीज भी हैं, एंड इसको लेकर वरिंग ट्रेंड्स आ रही हैं एम्प्लॉयमेंट को लेकर। इंडियाज डेमोग्राफिक डिविडेंड द यूथ इज नॉट गेटिंग इट्स मींस नॉट गेटिंग जॉब्स एंड दैट इज क्रिएटिंग अ प्रॉब्लम, ये देखिए जॉब्स की कमी हो चली है। नेट जॉब्स की मैं बता दूँ, जॉब्स में स्पेशली अनस्किल्ड पीपल के लिए जॉब्स की बहुत हैवी कमी है। इफ यू आर स्किल्ड देन यू हैव जॉब्स, ये देखिए। अनस्किल्ड जब भी आप रहते हैं तो आप केवल गवर्नमेंट ध्यान दीजिएगा गवर्नमेंट सर्विसेज के एग्जाम्स देते हैं। यस यू नो कि ट्रेनिंग के बाद हमें मिल जाएगा स्किल, हम कर लेंगे जॉब। गवर्नमेंट सर्विसेज के लिए स्किल्ड लोग भी दे रहे हैं एग्जाम, अनस्किल्ड लोग भी एग्जाम दे रहे हैं, बहुत हेवी प्रेशर है रिक्रूटमेंट का एंड रिक्रूटमेंट्स उस हिसाब से निकल नहीं रहे हैं। इसी पे ये सेकंड एडिटोरियल ये एडिटर ने लिखा है दैनिक एक्सप्रेस में, द मिसिंग जॉब्स। यही तो आया था क्वेश्चन, इंडिया हैज गॉन फॉर अ जॉबलेस ग्रोथ इवन आफ्टर LPG, इंडियाज डेमोग्राफिक डिविडेंड इज बीइंग वेस्टेड, यस ये देखिए। और ये प्रोटेस्ट ब्रेकआउट कर गया है रेलवे रिक्रूटमेंट प्रोसेस के ऊपर, उसी के ये प्रोटेस्ट जो ब्रेकआउट किया है, इट पॉइंट्स आउट टुवर्ड्स ओनली वन थिंग, इनएडिक्वेट एम्प्लॉयमेंट क्रिएशन इज टेकिंग अ टोल इन द कंट्री। आई होप यू एग्री विद दिस पॉइंट। ये देखिए सबसे बड़ी चैलेंज की वजह यही है, इनएडिक्वेट एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज कमिंग अप इन द कंट्री। बहुत हैवी प्रेशर है यूथ के ऊपर, नौकरी नहीं है, पैसे नहीं है, 5,000 रुपए, 6,000 रुपए, 10,000 रुपए, 15,000 रुपए, जो भी अपने खर्चे के लिए पैसे नहीं है, दे आर फीलिंग द प्रेशर ऑफ द सोसाइटी एंड फैमिली आउट देयर। एंड ये देखिए मींस और अनस्किल्ड जो सिंपल ग्रेजुएशन जिन्होंने किया है, जो अनस्किल्ड है स्पेसिफिकली उन पे ज्यादा प्रेशर। ये देखिए ग्लेयरिंग मिसमैच बिटवीन डिमांड एंड सप्लाई ऑफ जॉब, 1.25 करोड़ पीपल अप्लाइड फॉर 35,000 वैकेंसीज, दिस इज स्टैगरिंग रियलिटी आउट हियर। ये देखिए 1.25 करोड़ कैंडिडेट्स ने 35,000 जॉब के लिए अप्लाई किया, देखिए, और उसमें बहुत सारे हाईली क्वालिफाइड लोग, ये देखिए। एंड द प्रॉब्लम्स इन द गवर्नमेंट जॉब्स इज दैट डिलेड रिक्रूटमेंट प्रोसेस, इट इज गेटिंग डिलेड 2-3 ईयर्स तक, जहां प्राइवेट का रिक्रूटमेंट तुरंत होता है 2 से 3 महीने में, या 3 साल लग जाते हैं, और उसके बाद उसमें भी मल्टीपल इश्यूज, एक रिक्रूटमेंट फॉर्म निकलता है, फिर उसमें कुछ गलतियां आती हैं, फिर दोबारा निकलता है, कभी कभी एग्जाम्स कैंसिल होते हैं, कभी कभी एग्जाम्स के रिजल्ट्स आते हैं, रिजल्ट्स नहीं होते हैं एक्सपेक्टेड टर्म्स पे, ये सारी चीजें बहुत दिक्कत। देयर इज अ लैक ऑफ एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी फ्रॉम द साइड ऑफ द गवर्नमेंट, आई होप यू एग्री विद इट, लैक ऑफ अ यूनिफाइड एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी, ये देखिए एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी फ्रॉम द साइड ऑफ द गवर्नमेंट, ये देखिए कि वैकेंसीज कौन हर साल चेंज करता है, कि इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या है, इसमें एग्जाम कैसे होगा, एक एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी आनी चाहिए कि इस जॉब के लिए ये एलिजिबिलिटी, ऐसे एग्जाम होगा, इस तारीख को एग्जाम होगा, इस तारीख को रिजल्ट निकलेगा, सेम एज UPSC लेता है एग्जाम इन द सेम मैनर, बट नो दिस देयर इज अ ह्यूज प्रॉब्लम एंड द स्टेट सर्विसेज आर फेसिंग मच मोर प्रॉब्लम। स्टेट सर्विसेज वो तो प्रीलिम्स और मेंस तक कैंसिल होता है 2-3 बार, स्टेट सर्विसेज का बहुत ज्यादा प्रॉब्लम, और पैंडेमिक में और ज़्यादा प्रेशर्स आ गए हैं, क्योंकि फार्म सेक्टर नहीं दे पा रहा है वो रिटर्न्स, सो दिस इज मेकिंग। तो इंडिया के एम्प्लॉयमेंट सेक्टर में क्या क्या चैलेंजेस हैं, ये आपका होमवर्क है, इस आर्टिकल से निकालना है, चैलेंजेस टू इंडियाज एम्प्लॉयमेंट सेक्टर, ये देखिए। एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी का मतलब पता है क्या है, कि कौन सा एग्जाम किस तारीख को, जैसे UPSC निकालता है अपना कैलेंडर, डू यू एग्री दैट द कैलेंडर शुड कम आउट बाय द गवर्नमेंट्स, बाय द सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट्स अबाउट एवरी वैकेंसी, माइंड में क्या क्लैरिटी रहेगा आपका इसके, इसको लेकर आप तैयारी कर रहे हैं एग्जाम की, आपको पता नहीं ये फॉर्म कब आएगा, 2 साल बाद, 3 साल बाद, 5 साल बाद, डोंट यू थिंक यू शुड हैव इन हैंड, अच्छा मई में फॉर्म आएगा, जुलाई में एग्जाम होगा,
मेंस होगा नवंबर में, फाइनल रिजल्ट जनवरी में। माइंड भी अच्छे से काम करेगा, आप पढ़ाई कीजिएगा अच्छे से, फ्रॉम मे टिल जनवरी साइकिल चलेगा। गेटिंग द पॉइंट, मैं एग्जांपल कोट कर रहा हूं यहां पे। दिस इज व्हाट इज नीडेड, व्हाट इज नोन एज एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी फॉर वेरियस एग्जामिनेशन। इट शुड बी क्लैरिटी वाइज, क्लैरिटी शुड कम अप इन द मार्केट। एंड देयर शुड बी द कैलेंडर शुड बी फॉलोड स्ट्रिक्टली। यही वजह है दैट एजुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रहा है, बिकॉज ऑफ अ लैक ऑफ यूनिफाइड एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी इन द फील्ड। कैलेंडर बहुत जरूरी है और कैलेंडर पे अमल करना ज्यादा जरूरी है, नहीं तो बहुत दिक्कत की बात है। इंडिया का डेमोग्राफिक डिविडेंड वेस्ट हो रहा है। मैं बता दूं, इंडिया का डेमोग्राफिक डिविडेंड वेस्ट हो रहा है। बच्चे पढ़ रहे हैं, माइंड कहीं और लगा हुआ है, डिस्ट्रैक्शन इतना ज्यादा है रिगार्डिंग कि फॉर्म निकलेगा कि नहीं, अब इस साल अगले साल कब फॉर्म निकलेगा। एग्री कर, फॉर्म भर दिया, प्रीलिम्स कब होगा? कभी कभी प्रीलिम्स अनाउंसमेंट दो हफ्ते के बाद, प्रीलिम्स या एक महीने के बाद, ये कौन सी बात हुई? देयर शुड बी एग्जैक्ट डेट, इस तारीख को प्रीलिम्स होना है, इस तारीख को मेंस होना है किसी भी एग्जाम का, इस तारीख को रिजल्ट आना चाहिए। इतना डिजिटलाइजेशन हो गया, व्हाई नॉट ई गवर्नेंस इन दिस फील्ड? दिस इज देयर। तो यही चीजें यहां पे चैलेंजेस इन इंडियाज एम्प्लॉयमेंट सेक्टर। देयर इज अ लैक ऑफ एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी फॉर द एजुकेटेड क्लास। यस, एजुकेटेड अनएम्प्लॉयड द यूथ, दैट्स इट स्टूडेंट्स। तो ये थोड़ा देखिएगा, यहां से निकालिएगा क्या क्या मिसमैच है, कितनी वैकेंसीज, कितने लोग, बहुत प्रॉब्लम्स। ठीक है, यही सवाल यूपीएससी पूछ देगा। And examine the need of employment policy for the country. ठीक है, employment policy for a country, employment policy for our country. The need, क्या जरूरत है हमारे यहाँ एक employment policy आनी चाहिए, एक employment doctrine आना चाहिए। Yes, employment policy. It is needed. इससे ज़्यादा ज़रूरी देश में कुछ नहीं है, मैं बता दूँ आपको। इससे ज़्यादा ज़रूरी कुछ नहीं हो सकता किसी के जीवन में। एक youth contribute करने के लिए तैयार बैठा हुआ है, उसे घर चलाने को पैसे चाहिए और वो कंट्रीब्यूट करने के लिए तैयार बैठा हुआ कि मुझे जॉब लग जाए, मैं आज की तारीख से ऑफिस ज्वाइन कर लूंगा। सो दिस देर शुड बी, अलग अलग एग्जाम में क्या चल रहा है, नहीं चल रहा है, इसकी बात नहीं, बस ये चल रहा है दैट देर शुड बी अ एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी बाय द गवर्नमेंट, सेंटर एंड स्टेट। सो दैट्स इट स्टूडेंट्स। ये दोनों आर्टिकल मेरे हिसाब से, द फर्स्ट वन वॉज माइंड ब्लोइंग आर्टिकल, मैं बता दूं आपको, इनफॉर्मल सेक्टर टू फॉर्मल सेक्टर, बहुत अच्छा आर्टिकल था, निकाल लिया हम लोगों ने अच्छे पॉइंट्स यहाँ पे। ठीक है, एंड सेकेंड पॉइंट ये एम्प्लॉयमेंट की जरूरत, एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी की जरूरत है। सीट्स कम ही निकले, पता तो चलना चाहिए कब निकल रहा है, पता तो चलना चाहिए, क्लैरिटी माइंड में, क्लैरिटी रहेगा तो ठीक रहेगा सब कुछ। यूपीएससी में क्लैरिटी है दैट इस तारीख को एग्जाम होना है, और पता है वो एग्जाम लेके रहेगा यूपीएससी। पोस्टपोनमेंट बहुत मींस, वो भी कोविड कारण हुआ था, ऐसे नहीं होता है। और इधर स्टेट सर्विसेज और बाकी एग्जाम से पोस्टपोनमेंट इज द कॉमन थिंग आउट देयर। सो दैट्स इट, विद दिस आई विल एंड द सेशन। टेलीग्राम चैनल अनअकैडमी अंडरस्कोर अनुराग सिंह, जुड़ जाइएगा सेशन के फ्री पीडीएफ के लिए, फर्दर अपडेट्स के लिए। और मिलते हैं 2:30 बजे दोपहर में इंडिया के ड्रेनेज रिवर्स, वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स के ऊपर। नमस्कार, जय हिंद।